हेलो गाइस, देखें ये मैंने इसको रेस्क्यू किया है और मैं इसको बचाऊंगा। मेरी पूरी कोशिश है कि मैं इसको बचाऊंगा। और ये देखें इसको इस्माइल आया। मैं आपको एक चीज़ बताता हूँ। ये क्या चीज़ है? ये शार्क का बच्चा है, छोटा सा है। यस, ये मुझे रास्ते से मिला है। टोटा होगा बिल्कुल नहीं, कौन छोटा सा टोटा नहीं होता है, इधर से ऐसी होती है, पूरी छोटा सा है। गाइस मेरी पूरी कोशिश रहेगी कि मैं इसको पाल के बड़ा करूँगा। उसको सो रहा था अभी, मैं इसको रखा था बैठक में तो ये सो गया था। वापस आया तो उठा हुआ था। इसके कान देख लें गाइस, ये जो सुराख है इसके कान है इस साइड वाले। ये मैंने अक्सर देखे। इसके बाल नहीं है। कौन सा? मेरा कजन है, उसको भी मिला था ऐसे ही छोटा सा। वो चिड़िया का बच्चा था, उसने बड़ा किया। उसने बड़ा करके छोड़ दिया। हाँ छोड़ दिया था, बढ़ा दिया था। इसको भी मैं बड़ा करूँगा, फिर उड़ा दूँगा। इस टाइम मिलता है ना गाइस, मुझे ज़्यादा जोर मत देना। अच्छा आराम से। कितना छोटा सा है, बैठो। इसके नाखून कितने छोटे से हैं, पतले से। कितनी छोटी सतों से ला, उसकी उंगली टूट जाएगी। हेलो गाइस, कौन सी ऐसे लोग हैं ना, उनके पास दो चूचे, एक फार्म चूचे के इधर बहुत सारे दाने निकले। और उसका वाइट चूचा है, वो कौन सा लाल का नहीं होता, उसका बच्चा है। रख दो, कुछ खड़ा हो जाएगा। नहीं खड़ा नहीं हो सकता, ऐसे ही बैठ सकता है। चलता नहीं चलेगा कैसे? ऐसे में चलाते हैं इसको। रख दो, पाँव देखो, पाँव ये खुद चलता है। थोड़ा सा चल तो नहीं सकता वैसे। इधर बाहर निकलेंगे फिर। इधर कितने छोटे से हाथ उठ लगाओ ना। नाना सा है, कितना सा है मेरे हमारे हाथ से भी छोटा है। हाँ मेरे हाथ से भी छोटा है। क्यों कितनी लंबी है गाइस अभी से? हाँ ना, मेरा यहाँ तक इतना बड़ा नहीं आता है, यहाँ तक 8-10 नहीं आता, छोटा सा सारे। गाइस मैंने पहली बार असली में इसको इतना से देखा है। वैसे मैं वीडियो में देखता रहता हूँ, वैसे आज मैंने पहली बार इसको देखा है सच में। नींद आई है, सुला दूँ? आंखें खोल जाता है थोड़ी सी इसको। क्यूट नन्हा सा। बेचारा को नींद आई है, बेचारे को। इसकी टांगे देख लीजिए, खड़ा नहीं हो सकता ना, तो अपनी टांगों को फोल्ड करके बैठता है इस तरीके से। तो गाइस पानी डालने खाने की चीज लाओ ना, इसके लिए कुछ खाने की चीज लाओ। हमने इसको दे दिया खाने के लिए, कब से? जिस टाइम से लाए उस टाइम से। अंदर से पर गाइस अल्लाह हाफिज़। यहाँ पे मैं अपने व्लॉग के एंड कर देता हूँ, बाकी का व्लॉग बाद में होगा। गाइस आपको मेरा व्लॉग पसंद आया तो इसको थोड़ा सा लाइक और सब्सक्राइब कर देना प्लीज़।